नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। सक्रिय कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में जारी रही लगाण वर्षा 24 घंटे उत्तर ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशार केतेक स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी रटे ओडिशा उपर ट्रपलाइन प्रभाव जो आगामी 48 घंटा राज्यर केतेक स्थान में घड़घड़ी सह प्रबल वज्रपात संभावना रही हल्कार मध्यम धरणर वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना रही। परवर्ती 24 घंटा राज्य में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात सांगक प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी रही संभावना कहुई। तेज नजर पकातु केउ सब जिला मानक 24 घंटे बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी रही सब जिला प्रबल वर्षा नहीं एबेठु पाणीपाग केन्द्र सतर्क कराइबा सह आसंता काली केउ सब जिला मानक घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़ नहीं पाणीपाग विभाग सूचना जारी होछि। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर शेयर करूँ। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आसी पुणी बड़ सूचना राज्य में ट्रपलाइन प्रभाव जो देखा मिली बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात नहीं अधिकांश जिला को येलो वार्निंग सह किसी जिला को प्रबल वर्षा वज्रपात नहीं सतर्क कर तेज मयूरभंज केउझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ नवरंगपुर कोरापुट और मालकानगिरी जिलार अधिकांश स्थान में आज देखा मिल बिजुली घड़घड़ी वज्रपात 30 ରୁ 40 किलोमीटर पवन बहिबा नहीं सूचना दी जाता बेले किसी स्थान में घूर्णिझड़र संभावना रही। यह हालुकार मध्यम धरणर वर्षा आज देखा मिल आज अपराह्न मध्यरात्रि मध्य समस्त जिला मानक हालुका व मध्यम धरणर वर्षा लगी विशेषकर नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर कटक केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक केउझर मयूरभंज बालेश्वर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बलांगीर और नुआपड़ा जिलार गोटे कि 2ଟି स्थान में आज हालुकार मध्यम धरणर वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना जारी होती। तेज कालबैशाखी और ट्रपलाइन प्रभाव जो राज्य में आसंता काली देखा मिल घड़घड़ी सह प्रबल वज्रपात केउझर मयूरभंज गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिले में भीषण वज्रपात सांगक बिजुली घड़घड़ी और घूर्णिझड़ नहीं संभावना कहुई। 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर जाजपुर ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ सुंदरगढ़ में सामान स्थिति देखा मिल 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह बिजुली घड़घड़ी वज्रपात नहीं आसंता काली समस्त जिला मानक येलो वार्निंग जारी होती। तो राज्य में सक्रिय कालबैशाखी सांगक ट्रपलाइन प्रभाव जो आहरी 48 घंटा वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी जारी रही।